दोस्तों मैंने इस वीडियो में लगभग 50 से ज़्यादा साउंड इफेक्ट को ऐड किया है। अगर दोस्तों यहाँ पर कोई साउंड इफेक्ट की कमी पड़ रही है तो इसका मैं पार्ट 2 जल्दी बनाऊंगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं कॉमेडी वीडियो के लिए जो बैकग्राउंड म्यूजिक यूज होते हैं उनका भी पार्ट मैं बनाने वाला हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा इस वीडियो के। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। इसमें मैंने कई सारे साउंड इफेक्टों को ऐड किया है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं यूट्यूब से, जिनका नाम भी मैंने इस वीडियो में लिख दिया है। এইবারে তোকে খাবো, অনেক দিন তাজা রক্ত খাইনি। এদিকে আয় আয় বল।